6-7 महीने पहले से प्रॉब्लम आ चुकी थी। संदीप बेसिकली इंडियन आर्मी में जॉब करते हैं। ये हमारे साथ संदीप आए हैं जो कि बरेली से आए हैं। संदीप बरेली से आए हैं और इनका फर्स्ट विजिट हो गया था, आज सेकंड विजिट है। संदीप बेसिकली इंडियन आर्मी में जॉब करते हैं और वेस्ट बंगाल में पोस्टेड थे, है ना, वेस्ट बंगाल में पोस्टेड थे और वहाँ पे इनको 6-7 महीने पहले से प्रॉब्लम आ चुकी थी। इनके C6 नर्व रूट में, सर्वाइकल स्पाइन में, वहाँ पे कंप्रेशन बहुत सीवियर लेवल पे था, जिस कारण से बहुत ज़्यादा इनको दर्द होता था, बहुत परेशानी होती थी। 6 महीने जो इन्होंने ड्यूटी के निकाले हैं वो दवाइयाँ खा खा के निकाले हैं, जिससे इनका ओवरऑल हेल्थ भी ख़राब हो गया है। तो आज सेकंड विजिट है संदीप की। तो पूछते हैं संदीप से कि आज कैसा है, पहले से क्या इम्प्रूवमेंट दिख रहा है। संदीप क्या पहले से क्या दिख रहा है? पहले से फायदा है। पहले काफी दर्द होता था, गर्दन अकड़ जाती थी। अकड़ जाती थी। अभी फायदा है। अभी फायदा है अभी, लेकिन आपके दर्द अभी नीचे हाँ, ये जो जकड़नपन रहता है, जकड़नपन रह रही है। लेकिन वो जो C6 जो नर्व रूट ब्लॉकेज था वो आपका खुल चुका है, जो यहाँ पे था, जो MRI भी लिखा हुआ है। लेकिन वो जो नीचे वाला दर्द है वो मसल्स का स्पाज़म आ रहा है, लेकिन वो भी हम अलाइनमेंट करेंगे, उससे भी काफ़ी इम्प्रूवमेंट आ जाएगा। ठीक है, तो आज सेकंड विजिट है संदीप की और करते हैं इनका ट्रीटमेंट। ठीक है संदीप, कंधा डाम छोड़ दो, कंधा डाम छोड़ दो। एक लंबी सांस छोड़ो, थोड़ा इधर घुमाएंगे। एक लंबी सांस छोड़ो। सीधे हाँ, हाथ पीछे रख लो। एक लंबी सांस छोड़ो, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। एक लंबी सांस छोड़ो। गर्दन को आप ऐसे रख लेंगे, एक लंबी सांस लेंगे, सांस छोड़ेंगे, एक और लंबी सांस छोड़ेंगे, एक और लंबी सांस छोड़िए। एक और लंबी सांस लीजिए, सांस छोड़ो। ठीक, मेरी तरफ कवर ले लीजिए, बेल्ट उतार लीजिए, बेल्ट उतार लीजिए, बेल्ट। एक लंबी सांस छोड़ो, रिलैक्स। ठीक है, थोड़ा आगे ऐसे, हाँ थोड़ा सा, बस ये वाला पैर मोड़ लीजिए, नीचे वाला पैर सीधा रखिए, नीचे वाला पैर सीधा, बस इसको यहाँ रख लीजिए। एक लंबी सांस छोड़ो, गर्दन उठाइए, रख लीजिए, बिल्कुल रिलैक्स करिए। ठीक है, बस एक लंबी सांस छोड़ो, बस थोड़ा सा नीचे की साइड जाइए, बस। अब क्या करना है, पैर उधर कर लेना, पैर इधर, सैर उधर। एक लंबी सांस लीजिए, सांस छोड़ो, बस ठीक। ठीक संदीप, वॉक करके देखो। अभी तो ठीक लग रहा है, अभी ठीक लग रहा है, पहले से बेटर लग रहा है ना। 2 मिनट वॉक कर लो, फिर एक रिव्यू लेते हैं। ठीक, हाँ, तो संदीप का भी सेकंड विजिट हुआ है और संदीप से पूछते हैं कि सेकंड विजिट के बाद इनको कैसा फील हो रहा है। संदीप, आज सेकंड विजिट है। C6 नर्व रूट में कंप्रेशन था इनके, जो कि MRI में लिखा हुआ है, C6 नर्व रूट सीवियर कंप्रेशन था, वो इनका ठीक हो गया है। अब वहां भी कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है, लेकिन इनके बॉडी में कहीं कहीं बीच में, इधर साइड में और लेफ्ट में बीच में दर्द आता है और चला जाता है, यही होता है।
वो जो दर्द है इनका संदीप का, वो बेसिकली इनकी वीकनेस की वजह से 6 महीने इन्होंने ड्यूटी भी करी है और हैवी पेन किलर भी खाई है, और जहाँ पे इनका खाना पीना भी अच्छा नहीं रहा है, इन्होंने खाने पीने में भी लापरवाही की है, जिस कारण में बॉडी में वीकनेस भी बहुत ज्यादा है, जिस कारण से दर्द इनके इधर रहता है, कभी इधर रहता है, फिर वो खत्म भी हो जाता है। इसका मतलब ये है कहीं ना कहीं इनकी बॉडी उस मूवमेंट को अडेप्ट करने में थोड़ा समय लगाएगी और धीरे धीरे ये इंप्रूव कर जाएंगे। लेकिन मेन प्रॉब्लम हमारी थी कि C6 नर्व रूट में अच्छा खासा सीवियर कंप्रेशन था, वो अब इनका काफी हद तक ठीक हो चुका है। 95% अप्रोक्स ठीक है, वो 2-4-5% की जो गुंजाइश है। अभी हम संदीप की एक विजिट और करेंगे, जो 2-3 तारीख के बाद करेंगे, ठीक है। तो संदीप अभी कैसा लग रहा है सेकंड विजिट के बाद? अभी ठीक लग रहा है, अभी बेटर है, एक गर्दन पूरी जकड़ी रहती थी, वो अभी खत्म, पूरा खुल गई है, पूरी खुल गई है, और कमर उमर सब ओके है। हाँ बस। तो बस बाकी संदीप वही है, थोड़ा अपने खाने पीने का ध्यान रखो, बाकी काफी इंप्रूवमेंट है बॉडी, अब कोई इशू नहीं है, इतना ड्यूटी कर सकते हो ना आराम से है ना। देखो इंडियन आर्मी में है ये फौजी हैं। दूसरी चीज की इनकी जॉब प्रोफाइल ऐसी है कि मतलब कोई भी आदमी जॉब से रेस्ट ले सकता है ना, लेकिन पुलिस विभाग या आर्मी मैन या बहुत सारे ऐसे डिपार्टमेंट हैं जो जहाँ पे जाना बहुत जरूरी है, वहाँ पे काम करना ही करना है, चाहे आपको कैसी भी इफ एंड बट का कोई सीन ही नहीं है कि मैं नहीं कर पाऊंगा या आज नहीं आ पाऊंगा या दर्द हो रहा है। तो ये बता रहे थे कि सर 6 महीने से इतना सीवियर दर्द था, लेकिन C6 नर्व रूट कंप्रेशन में अगर किसी को भी ये प्रॉब्लम आ जाती है तो सीरियसली बता रहा हूँ कि बहुत दिक्कत होती है। इतनी दिक्कत होती है कि हमेशा घबराहट पेशेंट को, एंजाइटी, कोई 15 मिनट बात कर रहा है तो मन करता है कि मतलब सोचो कि इन्होंने 6 महीने कैसे निकाले होंगे पेन किलर खा खा के, जिससे इनका स्वास्थ्य भी डाउन हो गया है और बहुत इन सब चीजों का बहुत इम्पैक्ट पड़ता है। C6 नर्व रूट सर्वाइकल में बहुत सीवियर प्रॉब्लम होती है, कोई छोटी मोटी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इन्होंने हिम्मत करके अपना चीजें को आगे चल के निकाला, नहीं तो इनकी जॉब में भी बहुत दिक्कत आती। फिलहाल ये ठीक है, हमारी तरफ से ये एकदम ओके हैं, इनको लाइफ में कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी C6 वहाँ सर्वाइकल स्पाइन में। यहाँ तक कि हमने पूरा डायग्नोस किया इनकी बॉडी को, जो थोड़ा वो साइड में जो दर्द और आ रहा है वो इनकी बॉडी की वीकनेस की वजह से है। जैसे ये महीने 1.5-2 महीने अच्छे से अपना खान पान रखेंगे वैसे ही ठीक हो जाएंगे। बाकी इनकी 3 तारीख की शादी है तो अब ठीक है संदीप, है ना, कोई इशू नहीं आएगा, तुम ओके हो ना? बाकी कोई दिक्कत नहीं है, अभी एक विजिट और करेंगे आपकी 3 तारीख के बाद, है ना। चल ठीक है।